Hello everyone. So I'm going to solve another question under the series CAT previous year algebra questions. My name is Sharad and I am CEO and co-founder of CATaPult classes. I'm a pass out of IIFT Delhi and 6 times 99 plus percentiler. ये मेरी previous CAT की percentiles हैं. Question देखते हैं. Question है the sum of the first 10 terms of an AP is 155 and the sum of first 2 terms of a GP is 9. The first term of the AP is equal to the common ratio of the GP. तो अगर मैं इधर AP लिख लूं और इधर GP लिख लूं तो AP का जो फर्स्ट टर्म है A जो है दैट इज इक्वल टू कॉमन रेशियो ऑफ GP. ठीक है. एंड फर्स्ट टर्म ऑफ GP इज इक्वल टू कॉमन डिफरेंस ऑफ AP. तो GP का अगर हम फर्स्ट टर्म लेट्स से B माने तो दैट इज इक्वल टू D और कॉमन डिफरेंस यहाँ पे D ही रहेगा और यहाँ पे कॉमन रेशियो R रहेगा. तो ये AP और GP के कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए. फिर कह रहा है फर्स्ट 10 टर्म्स का सम 155 है यानी कि 10 बाई 2 2r प्लस n माइनस 1 दैट इज 9d इक्वल्स टू 155. साथ ही साथ कह रहा है सम ऑफ फर्स्ट 2 टर्म्स ऑफ GP इज 9 यानी कि d प्लस dr इज इक्वल टू 9. ये 5 हो जाएगा और ये हो जाएगा 31. सो वी हैव 2r प्लस 9d इक्वल्स टू 31. और यहाँ पे अगर हम देखें तो d 1 प्लस आर इक्वल्स टू 9 है. सो d की वैल्यू हम निकाल सकते हैं 9 1 प्लस आर. इस वैल्यू को अगर हम यहाँ पे रिप्लेस कर दें तो हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा 2r प्लस 9 इंटू 9 अपॉन 1 प्लस आर इक्वल्स टू 31. दैट इज 2r प्लस 2r स्क्वायर प्लस 81 इक्वल्स टू 31 प्लस 31r. 81 और 31 कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे 50 बचेगा. 2r और 31r कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे 29r बचेगा. तो फाइनली हमारे पास हो गया 2r स्क्वायर माइनस 29r प्लस 50 इक्वल्स टू 0. दैट इज 2r स्क्वायर माइनस 25r माइनस 4r प्लस 50 इक्वल्स टू 0. अब ये देखो क्या हो जाएगा, r माइनस 25 और ये हो जाएगा 2r माइनस 2 equals to 0. So r equals to 25. सॉरी, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ r कॉमन होगा, 2r नहीं कॉमन हो पाएगा. तो r कॉमन होगा तो ये हो जाएगा 2r माइनस 25 और यहाँ पे हो जाएगा r माइनस 2 equals to 0. That gives us r equals to 25 by 2 and r equals to 2. r की दो वैल्यू आ गई हमारे पास. अब इन वैल्यू के करस्पॉन्डिंगली d की वैल्यू यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं. सो d क्या हो जाएगा, 9 अपॉन 1 प्लस 25 बाई 2 दैट इज 9 इंटू 2 बाई 27 दैट इज 2 बाई 3. तो d हो गया 2 बाई 3 और r इक्वल्स टू 2 की केस में रखेंगे तो क्या हो जाएगा 9 बाई 3 दैट इज 3. तो d की वैल्यू हो गई 3. बताना क्या है, विच कैन बी द AP एज पर द गिवन कंडीशन. तो इस वाली कंडीशन के हिसाब से a की वैल्यू हो गई 2 और d की वैल्यू हो गई 3. यहाँ पे 2 और 3. तो यहाँ पे AP क्या बनेगा 2 5 8 11 14 एंड सो ऑन. तो हमें ऑप्शन नंबर B दिख रहा है, ये होगा हमारा आंसर. ये नहीं होगा क्योंकि ऑप्शन नंबर D भी है. तो हम C को चेक करेंगे. C क्या कह रहा है 25 बाई 2 एंड 2 बाई 3. तो ये हो गया 25 बाई 2 और ये हो गया 2 बाई 3. r की वैल्यू 25 बाई 2, d की वैल्यू 2 बाई 3. तो यहाँ पे AP क्या बनेगा 25 बाई 2. अब 2 बाई 3 है तो इनको दोनों को सेम डिनोमिनेटर में कर लेते हैं. तो ये हो गया 75 बाई 6 और ये हो गया 4 बाई 6. तो ये हो गया हमारा 25 बाई 2 या 75 बाई 6. उसके बाद हमारा टर्म हो जाएगा 79 बाई 6. उसके बाद हो जाएगा 83 बाई 6 एंड सो ऑन. तो अगर हम देखें तो ये ऑप्शन भी मैच कर रहा है, यानी कि हमारा आंसर क्या होना चाहिए, ऑप्शन डी, बोथ बी एंड सी. तो आई होप सबको समझ में आ गया होगा और सबको क्लियर भी हो गया होगा किस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था. सो गाइज, इफ यू आर लाइकिंग दिस थिंग प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. और अलजेब्रा के सारे क्वेश्चंस इस प्लेलिस्ट में आने वाले हैं, तो उसको लाइक कर लो, सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो और सारे क्वेश्चंस लगा डालो. That's it guys, all the best.